दोस्तों 37 साल से गुमशुदा जहाज़ अचानक एयरपोर्ट पर नमूदार हो गया, आखिर कैसे? जी हाँ दोस्तों, 1955 में न्यूयॉर्क से गायब होने वाला यह जहाज़ 1952 में अचानक वेनेजुएला एयरपोर्ट पर सही सलामत नमूदार हो गया। रिसर्चर्स भी इस बात को लेकर काफ़ी हैरानकुन थे, आखिर कैसे? पहले उनका ख्याल था कि यह जहाज़ कहीं गिरकर तबाह हो गया होगा और इसमें मौजूद मुसाफिर और अमला जाँ बहक हो गए होंगे। लेकिन जैसे ही ये जहाज़ 37 साल बाद नमूदार हुआ, रिसर्चर्स की रिसर्च में रद्दोबदल आने लगे और वो अब मज़ीद कहने लगे जैसे ये जहाज़ आज से 37 साल पहले गायब होने के बाद दोबारा वेनेजुएला एयरपोर्ट पर नमूदार हो सकता है। तो मुमकिन है ये जहाज़ 1952 में एक मरतबा फिर गुमशुदा होने के बाद 37 साल के हिसाब से 2029 में एक मरतबा फिर किसी एयरपोर्ट पर नमूदार हो जाए। ताहम इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो वक्त ही साबित करेगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें।